हेलो दोस्तों। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें जॉइंट्स क्रैक करना बहुत पसंद आता है। परंतु क्या आप यह जानते हैं कि जॉइंट्स क्रैक करते समय इससे आवाज क्यों आती है? जी हाँ। इससे आवाज आने का मुख्य कारण होता है कि अंगुलियों के या किसी और हिस्से के जॉइंट्स में कुछ गैस फंसी होती है, और जब हम इसे मरोड़ते हैं तो वो गैस रिलीज होती है जिससे एक साउंड उत्पन्न होता है।